रेलवे स्टेशन पर एक बस कई दिनों से खड़ी हुई थी। एक बड़ी मुर्गी उस पर अपना घोंसला बनाती है, फिर उसी घोंसले में अंडे देती है और कुछ दिनों में अंडों से नन्हे चूजे निकलते हैं। मुर्गी खुश थी। एक दिन मुर्गी दाना लेने जाती है, तभी अचानक बस चल पड़ी और काफी दूर निकल गई। जब मुर्गी लौटती है तो देखती है कि बस वहां नहीं होती। मुर्गी अपने बच्चों को हर तरफ ढूंढने लगती है, लेकिन बस जा चुकी थी। मुर्गी उदास एक पेड़ पर बैठी होती है, तभी वही बस उसी स्टेशन पर वापस आती है। मुर्गी खुश हो जाती है और फिर मुर्गी ने अपना घोंसला पेड़ पर बना लिया और फिर मुर्गी रोने लगी। फिर लाइक लाइक एंड सब्सक्राइब सब्सक्राइब नहीं नहीं किया। किया।